وبركاته الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. حضرات زی وقار, رات دا آخری پہر ہے, اللہ تبارک و تعالی دی رحمت اتر رہی ہے. اللہ دے حضور دعا ہے کہ اللہ پاک اج دا اے پروگرام ساڈے ساریاں دی نجات دا ذریعہ بنائے, اور جو کچھ سنیا سنایا اللہ پاک عمل دی توفیق عطا فرمائے. جڑا بندہ اس ٹائم بھی اللہ دے گھر اندر بہ کے بھی سنجیدہ نہیں, خاموش نہیں, بلا شبہ ایمان دی کمزوری دی علامت ہے. ہم تن گوش ہو کے بیٹھو, اینڈ سونا ہونا چاہیدہ ہے. شیر ربانی حضرت یزدانی صاحب نال کمرے تشریف فرما نے, وہ بھی تھوڑی دیر تک انشاءاللہ تشریف لے آن گے. میں ایک بڑا ضروری موضوع تواڈے پیش خدمت کرنا چاہنا. دعا تو میں آغاز کرنا سارے محبت نا آمین کہ آج اللہ پاک ساڈے گناہاں نوں معاف فرما دے. ساڈے والدین جو فوت ہو گئے نے, اللہ انہاں دیاں قبراں جنت دے باغیچے بنا دے. اللہ جو زندہ نے صحت ایمان والی لمبی زندگی عطا فرما دے. بڑے ساتھیاں نے دعا لی کیا ہے, نرے شعر ہی نہ سنیا کرو, نری طرز ہی نہ سنیا کرو, نرے نعرے ہی نہ ماریا کرو, بڑکاں دھڑکاں دے نال نال. ادھر میرے ال ویکھو, دعا دا ماحول بھی اپنے پروگراماں چ رکھیا کرو. دعا کرو جنہاں کول بیٹے نہیں, اللہ اپنی رحمت نال نیک بیٹے عطا فرمائے. جنہاں دیاں بیٹیاں بہناں جوان نے, قبولیت دی گھڑی ہے, اللہ عزت والے رشتے مہیا فرمائے. اور یہ دعا میں ہر موقع تے کرنا, اج بھی انشاءاللہ کرنی ہے. اللہ پاک سانو ساری زندگی کسے انسان دا محتاج نہ کرے, اپنے فضل نہ مالا مال کر کے بغیر حساب دے اللہ سانو جنت نصیب فرما. حضرات جی وقار, میں جڑا موضوع تواڈے پیش خدمت کرنا چاہنا کہ بعض احباب نے کیا ہے کہ اسی علمی بیان بھی بڑے سننے ہاں, عوامی بیان بھی بڑے سننے ہاں, بڑکاں دھڑکاں بھی بڑیاں سننے ہاں, لیکن زندگی اندر نہ بے چینی بڑی ہے, بے سکونی بڑی ہے, افراتفری بڑی ہے. کوئی ہو جیاں چند باتاں کر دیو کہ جد نال گھر اندر, کاروبار اندر, مزاج اندر, طبیعت اندر کوئی سکون آ جائے, کوئی حشاش بشاش ہو جائیے, کوئی خوش باش ہو جائیے. تو باہر صورت اے موضوع بیان کرن دا وقت تے نہیں, کیونکہ بڑا تفصیلی موضوع ہے. بعض اہل علم نے پتہ کی لکھیا ہے کہ جڑا بندہ اپنے حال نوں مستقبل دے اندیشیاں دے نال بدحال نہیں نہ کردا, وہ ہمیشہ حشاش بشاش تے خوش باش رہندا ہے. اس گل دا مطلب کی ہے, کئی نوں ایویں عادت پئی ہوندی ہے, شیطان انہاں نال کھیڈدا رہندا ہے. انہاں دے دل چ پتہ کی گل پا دتی ہے شیطان نے کہ جے ایتھے رشتہ نہ ہویا تے پتہ نہیں کی ہو جانا ہے, جے اے دکان کرائے تے نہ ملی تے پتہ نہیں کی ہو جانا ہے, جے اے ڈگری نہ ملی تے کل نوں پتہ نہیں کی ہو جانا ہے. بھائی ادھر ویکھ, جے تو رب نہ لائیاں نے نا کچھ بھی نہیں ہونا. انشاءاللہ جڑا تنہائی اندر اپنی نماز بہتر کرے, اذکار بہتر کرے, اللہ تبارک و تعالیٰ انہوں خیر ہی عطا فرماندے نے, اللہ تبارک و تعالیٰ انہوں خوشی عطا فرماندے نے. اس واسطے یہ شیطان ہے جڑا انسان دے عقیدے نہ کھیلدا ہے, اور انہوں بالکل ہمیشہ خوف اندر, اندیشیاں اندر مبتلا رکھدا ہے. حال چ خوش رہو. ادھر ویکھو, جڑی بھی اللہ نے سچویشن دیتی ہے نا, الحمدللہ ماشاء اللہ, اللہ دا شکر ادا کرو. سارا زمانہ جگ مل کے بھی تواڈے کو خیر کھونی چاہے تے رب تانوں خیر دینی چاہے, مل کے سارے بولے ہو, سارا جگ مل کے بھی تواڈے کو کوئی خیر تے خوشی کھو سکدا, پھر ہے کیوں سر لمکایا ہے؟ کی ہوئے گا؟ کچھ نہیں ہوئے گا, خیر ہوئے گی انشاءاللہ. پھر میرے پیارے بھائیو, بعض علماء کرام نے بات لکھی ہے کہ وہ بندہ ہمیشہ خوش باش رہندا ہے, وہ بندہ ہمیشہ خوشحال رہندا ہے, صحت مند رہندا ہے, جوان رہندا ہے. توجہ فرمانا, جڑا بندہ اپنا کھانا کم کر دے, انہاں گلاں نوں نہ مذاق نہ لو, توجہ دے نال بیٹھو, اے ہر گھر دا مسئلہ ہے.
ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਜੋ ਕੁਝ ਲੱਭਦਾ ਦੱਬੀ ਆ ਹਾਜ਼ਾ ਮਿਨ ਫਜ਼ਲੇ ਰੱਬੀ ਆ, ਬਰਿਆਨੀ ਦੀ ਖੈਰ ਨਹੀਂ, ਨਾਨਾ ਦੀ ਖੈਰ ਨਹੀਂ, ਜਿੱਥੇ ਬਹਿ ਗਿਆ ਇਹਨੇ ਥੱਕ ਕੇ ਪਸੀਨਾ ਆਉਣਾ ਅਤੇ ਇਹਨੇ ਉੱਠਣਾ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦਾ ਬੇੜਾ ਗਰਕ ਕਰਨਾ, ਗੁੱਸਾ ਨਾ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਦਾ ਕਰਿਓ ਮੇਰੇ ਭਾਈ, ਜੇ ਰਫੁਲ ਦੇਨ ਸੁਨਤ ਏ, ਆਮੀਨ ਸੁਨਤ ਏ, ਅਤੇ ਸੀਨੇ 'ਤੇ ਹੱਥ ਬੰਨਣਾ ਸੁਨਤ ਏ, ਪੈਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪੈਲ ਮਰਾਉਣਾ ਸੁਨਤ ਏ, ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਭਾਈ ਆਪਣੀ ਖੁਰਾਕ ਨੂੰ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਇਹ ਵੀ ਰਸੂਲ ਪਾਕ ਦੀ ਸੁਨਤ ਏ। ਹੁਣ ਵੇਖੋ ਨਾ ਆਲਿਮ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਉਹਦਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੇਜ਼ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਢਿੱਡ ਹੋਵੇ ਹਲਵਾ ਖਾ ਖਾ ਕੇ, ਇਹ ਕਿਹੜੇ ਨਬੀ ਦੀ ਸੁਨਤ ਏ? ਕੋਈ ਵਾਕ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਕੋਈ ਥੋੜ੍ਹਾ ਖਾਇਆ ਕਰੋ। ਇਮਾਮ ਇਬਨੇ ਕਈਮ ਨੇ ਮਦਾਰਜੁ ਸਾਲਕੀਨ 'ਚ ਲਿਖਿਆ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਆਪਣਾ ਖਾਣਾ ਘੱਟ ਕਰ ਦੇਵੇ ਨਾ, ਅੱਲਾ ਤਬਾਰਕ ਵਤਾਲਾ ਉਹਨੂੰ ਦਰਜਨਾ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਤੋਂ ਸਿਰਫ ਖਾਣੇ ਦੀ ਕਮੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਫਰਮਾ ਲੈਂਦੇ ਨੇ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਵੀ ਦੇਨ ਅੰਦਰ ਰੱਖੋ, ਕਿੱਲਤ ਤਾਮ। ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਖੁਰਾਕ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਾ ਲੈ, ਉਹ ਕਿਆਮੋ ਲੈਲ ਵੀ ਕਰਦਾ, ਤਹੱਜੁਦ ਵੀ ਪੜ੍ਹਦਾ, ਰਕੂਅ ਵੀ ਕਰਦਾ, ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਰੂਹਾਨੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਬੜੀ ਤਕਵੀਅਤ ਔਰ ਗਲਬਾ ਅਤਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਾਜ਼ ਅਹਿਲ ਇਲਮ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਜਿਸ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਫਰਮਾ ਬਰਦਾਰ ਔਰਤ ਹੋਏ ਨਾ, ਕਦਰਦਾਨ ਔਰਤ ਹੋਏ, ਉਹ ਵੀ ਬੰਦਾ ਹਸ਼ਾਸ਼ ਵਿਸ਼ਾਸ਼ ਰਹਿੰਦਾ, ਖੁਸ਼ਬਾਸ਼ ਰਹਿੰਦਾ। ਔਰ ਕਈ ਅਹਿਲ ਇਲਮ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਜਿਹਦੀ ਔਲਾਦ ਨੇਕ ਹੋਵੇ, ਧੀਆਂ ਨੇਕ ਹੋਣ, ਬੱਚੇ ਨੇਕ ਹੋਣ, ਨਮਾਜ਼ੀ ਹੋਣ, ਦੀਨਦਾਰ ਹੋਣ, ਉਹ ਵੀ ਬੰਦਾ ਕਦੀ ਬੁੱਢਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਔਲਾਦਾਂ ਦੇ ਗਮ ਜਵਾਨ ਮਾਂ ਬਾਪ ਨੂੰ ਬੁੱਢਿਆਂ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਸਿਆਲਕੋਟ ਦਾ ਵਾਕਿਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਸੁਣਾਉਣਾ। ਮੈਂ ਖੁਤਬੇ ਜੁਮੇ ਲਈ ਗਿਆ, ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠਾ, ਉਹਦੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਲੰਬੀ ਸਫੈਦ ਦਾੜ੍ਹੀ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਇਹ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਸਾਂ ਕਿ ਇਹਦੀ ਉਮਰ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਕੋਈ 65-70 ਸਾਲ ਹੋਣੀ। ਅਤੇ ਉੱਠਣ ਲੱਗਿਆ ਮੈਂ ਪੁੱਛ ਹੀ ਲਿਆ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿੰਨੀ ਉਮਰ ਹੈ? ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਸ਼ੇਖ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰੀ ਉਮਰ ਹੈ 41 ਸਾਲ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ 41 ਸਾਲ 'ਚ ਇੰਨਾ ਬੁਢਾਪਾ? ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਸ਼ੇਖ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਵੱਡਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ ਨਾ, ਬੜਾ ਨਾਫਰਮਾਨ ਅਤੇ ਬਦਤਮੀਜ਼ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਮੇਰਾ ਜੀਣਾ ਹੀ ਹਰਾਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਨਮਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦਾ, ਅਵਾਰਗੀ ਕਰਦਾ। ਤੋ ਜਦੋਂ ਅੱਲਾਹ ਨਾ ਕਰੇ ਬੇਟੀ ਨਾਫਰਮਾਨ ਹੋਵੇ, ਬੱਚਾ ਨਾਫਰਮਾਨ ਹੋਵੇ, ਵਾਲਦੈਨ ਜਵਾਨੀ 'ਚ ਹੀ ਬੁੱਢੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਔਰ ਮੈਂ ਸਮਝਣਾ ਕਿਸੇ ਵੀ ਬੰਦੇ ਦੀ ਬਦਬਖਤੀ ਵਾਸਤੇ ਇੰਨਾ ਹੀ ਕਾਫੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹਦਾ ਬਾਪ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋਵੇ, ਉਹਦੀ ਮਾਂ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋਵੇ। ਮੈਂ ਦੁਆ ਕਰਨਾ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾ ਆਮੀਨ ਕਹਿਣਾ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਦੀ ਫਰਮਾ ਬਰਦਾਰੀ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾ। ਫਿਰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਈ ਉਲਮਾਏ ਕਰਾਮ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਹਰ ਵੇਲੇ ਜੰਨਤ ਦਾ ਚਾਅ ਚੜਿਆ ਰਹੇ ਨਾ, ਕਿ ਹੁਣੇ ਸਾਹ ਦੀ ਡੋਰੀ ਟੁੱਟ ਗਈ ਅਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਜੰਨਤ 'ਚ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਉਹ ਵੀ ਬੰਦਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਖੁਸ਼ਬਾਸ਼ ਹੀ ਰਹਿੰਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਬੜੀਆਂ ਬਰਕਤਾਂ ਅਤਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਤੋ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਭਾਈਓ, ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਇਖਤਸਾਰ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤਿੰਨ ਬਾਤਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ। ਤਿੰਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚੋਂ ਕੱਢ ਦਿਓ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਖੁਸ਼ਹਾਲ ਵੀ ਰਹੋਗੇ, ਜਵਾਨ ਵੀ ਰਹੋਗੇ, ਸਿਹਤਮੰਦ ਵੀ ਰਹੋਗੇ, ਪੁਰਸਕੂਨ ਹਸ਼ਾਸ਼ ਵਿਸ਼ਾਸ਼ ਵੀ ਰਹੋਗੇ। ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਅੰਦਰ ਇਹ ਤਿੰਨ ਕਮੀਆਂ ਆ ਜਾਣ ਨਾ, ਤਿੰਨ ਗਫਲਤਾਂ, ਫਿਰ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਬਾਤ ਸੁਣੋ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦੂਸਰੀਆਂ ਬਿਆਨ ਕਰਕੇ ਆਪਣੀ ਬਾਤ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨਾ। ਇਲਾਹੁਲ ਆਲਮੀਨ ਨੇ ਕੀ ਫਰਮਾਇਆ? ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਐ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਪੈਗੰਬਰ ਇਮਾਮੁਲ ਅੰਬੀਆ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ, ਐਲਾਨ ਫਰਮਾ ਦਿਓ, ਫਰਮਾਇਆ ਮਨ ਆਮਿਲਾ ਸਾਲਿਹਮ ਮਿਨ ਜ਼ਕਰਿਨ ਔ ਉਨਸਾ ਵਹੁਵਾ ਮੁਮਿਨ ਫਲਨੁਹਯਿਯਨਹੁ ਹਯਾਤਨ ਤੈਯਿਬਾ ਵਲਨਜ਼ੀਯਨਹੁਮ ਅਜ਼ਰਹੁਮ ਬਿਅਹਸਨਿ ਮਾ ਕਾਨੂ ਯਅਮਲੂਨ। ਜੇ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਸ਼ਾਸ਼ ਵਿਸ਼ਾਸ਼ ਰੱਖੇ ਅਤੇ ਖੁਸ਼ਬਾਸ਼ ਰੱਖੇ, ਪਹਿਲੀ ਬਾਤ 'ਤੇ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਉਣਾ, ਲੜਾਈ ਝਗੜੇ ਦਾ ਜ਼ੇਨ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿਓ, ਗਰੇਬਾਨ ਪਕੜਨ ਦਾ ਜ਼ੇਨ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿਓ, ਦਿਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗੁੱਸਾ ਪਾਲਣ ਦਾ ਜ਼ੇਨ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿਓ, ਦਿਲ ਅੰਦਰ ਬੁਗਦ ਰੱਖਣ ਦਾ ਜ਼ੇਨ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿਓ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਲੜਾਈ ਝਗੜੇ ਦਾ ਜ਼ੇਨ ਰੱਖਦਾ, ਇੰਤਕਾਮ ਦਾ ਜ਼ੇਨ ਰੱਖਦਾ ਅਤੇ ਦਿਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੁਗਦ ਰੱਖਦਾ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਉਹਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਉਹਦੇ ਅਮਾਲ ਤੱਕ ਵੀ ਬਰਬਾਦ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਖੁਸ਼ ਤਬੀ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਮੁਆਫ ਕਰਨੇ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਦਰਗੁਜ਼ਰੀ ਕਰਨੇ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਉਹਨੂੰ ਦਿਨੋ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਸਭ ਖਜ਼ਾਨੇ ਅਤਾ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਹੈਰਾਨ ਹੋਵੋਗੇ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਸਿਹਾਬਾ ਝਗੜੇ ਤੋਂ ਬਚ ਜਾਓ, ਲੜਾਈ ਤੋਂ ਬਚ ਜਾਓ, ਇਹ ਲੜਾਈ ਅਤੇ ਝਗੜਾ ਨਾ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਗੰਜਾ ਕਰਕੇ ਰੱਖ ਦਿੰਦੀ ਹੈ। ਸਿਹਾਬਾ ਇਕਰਾਮ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਸਿਰ ਦੇ ਵਾਲ ਉੱਡ ਜਾਂਦੇ ਨੇ? ਫਰਮਾਇਆ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਲੜਾਈ ਝਗੜਾ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਗੰਜਾ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਇਹ ਵੇ ਸਿਰ ਤੋਂ ਵਾਲ ਨਹੀਂ ਉੱਡਦੇ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਇੰਤਕਾਮ ਅਤੇ ਲੜਾਈ ਝਗੜੇ ਦਾ ਜ਼ਿਹਨ ਰਹਿੰਦਾ ਨਾ, ਜਿਵੇਂ
इंसान उस तरह फिरवा लै, मशीन फिरवा लै, सिर ते वाल कोई नहीं ना रहिंदा। ते लड़ाई झगड़े करन वाले बंदे दे नामा या माल अंदर आप ने फरमाया नेकी कोई नहीं रहिंदी। गाला कट के, बुगज पाल के, हसद करके, तोमतां लगा के, अल्लाह जानदा जे पिंडां दे पिंड बर्बाद हो गया, जमातां बर्बाद हो गई, घर बर्बाद हो गया, लड़ाई ने सत्या नाश कर दिता है। आप सलाम ने फरमाया जिहड़ा बंदा अकते हो के लड़े ना ना, मैं रब दा नबी गरंटी देना अल्लाह की जन्नत अंदर मैं उन्हूं अल्लाह कोलों महल लैके दांगा। मेरे भाई कितने कोई झगड़ा हो जाए जमाती नाल, सके भरा नाल, एक दो दिन के अंदर दिल साफ कर लिया कर। मैं बाज किताबों च पढ़िया, तवज्जो रखना, माहिरीन ने नफसियात ने लिखे है इंसान के वजूद नू सब तो ज़्यादा नुकसान देने वाली चीज़ इंसान का गुस्सा है। जिहड़ा बंदा अपने दिल च कहर पालदा ना, गुस्सा पालदा ना, वह समझ लो कि अपने आप को तबाहो बर्बाद करता है। और इस गुस्से ने, सड़ियल मिजाज ने, दिल की सख्ती ने, दिल के बुगज ने सत्या नाश करके रख दिता है। लो जी, मैं दुआ करना, मोहब्बत ना अमीन कहना, अल्लाह पाक सानू लड़ाई झगड़े की लानत तो महफूज फरमा, सुलह सफाई दे नाल या अल्लाह माफ़ करन दी या माफ़ी मंगण दी तौफीक अता फरमा। रसूल पाक सलाम फरमाते हैं मैंने उस अल्लाह की कसम जिहदे हाथ च मेरी जान है, माफ़ी देण दे नाल ते माफ़ी मंगण दे नाल इज्जत दे अंदर कमी नहीं आती। जिहड़ा माफ़ कर दे या माफ़ी मंग लवे, अल्लाह पाक उहदी इज्जत दे अंदर इजाफा फरमा देंदे ने। यार तुहानू तो ईद मुबारक होवे, कबरां मटाणियां मुबारक होण, तुहानू रफल दैन मुबारक होवे, तुहानू सब कुछ मुबारक होवे, कितने हाथ जोड़ने जायज होंगे तो मैं तुहाडे अगे हाथ ही जोड़ दिंदा। ऐ लड़ लड़ के अपने घर नू कबाड़खाना ना बनाओ, बीवी ना लड़ाई, भैणा ना तेरी लड़ाई, वड्डे भरा ना तेरी लड़ाई, जमातियां ना तेरी लड़ाई, इस लड़ाई ने जिंदगी नू जहन्नम बना दिता है, सेहत नू जहन्नम बना दिता है। बस अपनी जिंदगी चो शोर शराबा कढ़ दे, लड़ाई झगड़े दा ज़ेन कर दे, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक तेनू हशाश बशाश करेगा, अल्लाह तेनू खुशबाश करेगा, पुरसकून जिंदगी अता फरमाएगा। और सुनिए, जे हमेशा हशाश बशाश रहना चाहते हो ना, दूसरे अमल ते जरा गौर फरमाना। वैसे रात दा आखिरी पैर है, इधर वेखो दिल फिरन लगे, देर नहीं लगती, अल्लाह कोलों दुआ ना करिए अल्लाह लड़ाई झगड़े तो महफूज फरमा। सारे मिलके बोलो इंशाअल्लाह आज तो बाद असी लड़ना, कोई अद्धे ते बोलो लड़ना, मुंह बनाना, मसीते बैठे हो, अब्बा जी ना मुंह बनाई फिरदा, कारी साहब हसन वाली गल्लां नहीं, बहुत हसया ना करो मसीते। मैं एक दफा तर्जुमा पढ़ाण गया, एक बुजुर्ग नूं मैं जानना, तजद गुजार बुजुर्ग, तो मैनूं आंदा कारी साहब घरों जरूर चक्कर ला के जाया जे। मैं क्या बाबा जी खैर है? उन्हें आख्या तीन चार दिन हो गए ने, मैनू यह भी नहीं पता कि वड्डा मुंडा मैनू बुलांदा नहीं, मैनू यह भी नहीं पता उन्हें मेरे नाल मूँह कि वजह तो बनाया, तो आके साड़ी सुलह ही करा दिओ। तो कारी साहब, जो मेरी गलती हुई तो मैं अपने पुत को माफ़ी मंग लाँगा, उन्होंने इन्नी गल कह दो कि मैं दुआ ही लैनी होंगी है, मैनू कम अज़ कम बुला ही लिया करे। बदबख्ता उस बाप नू रुलाना है, उस माँ नू रुलाना है, वड्डियां भैणां नू ताने मारना है, वड्डे भरा ना तेरी 57 कहदा तू एले दीस है। अल्लाह सानू लड़ाई झगड़े की लानत तो महफूज फरमा। सारे बोलो, सारे बोलो, अल्लाह लड़ाई झगड़े तो महफूज फरमा। मिलके बोलो इंशाअल्लाह लड़ना, फिर बोलो लड़ना। फरमाया मन अमिला सालिहं मिन ज़करिन औ उन्था वहुवा मुमिन फलनुहयियन्नहु हयातन तय्यिबा फलनजज़ियन्नहुम अजरहुम बि अहसनि मा कानू यअमलून। अशाश बशाश ते खुशबाश रहना चाहते हो, दूसरी गल सुनियो, अल्लाह ना करे चोरी हो जाए, डकैती हो जाए, अल्लाह ने करे कोई एक्सीडेंट हो जाए, पाँव ते चोट लग जाए, बाजू ते चोट लग जाए, अल्लाह ना करे कोई बीमारी आ जाए, कोई प्यारा फौत हो जाए, मेरे वीर जी खुशबाश रहना चाहते हो, फिर अल्लाह पाक दी रहमत तो मायूस भी नहीं होना, अल्लाह पाक तो बदगुमान भी नहीं होना। फरमाया जिहड़ा बंदा तकलीफ ते रोग ते परेशानी आन तो बाद मेरे ते यकीन करके पुर उम्मीद हो जाता है, मैं अल्लाह उहदे लई खुशियां दे सारे दरवाजे ही खोल दिंदा वा। मायूसी ने बड़ा गर्व कर दिता है, मायूस होके बह गए, ओ भाई तू जे साहब धोई देना, नमाजा पढ़ देना, रब रब करना ना, फिर जड़ी तकलीफ ते दुख आंदा है ना, अल्लाह पाक दी यारी दे रंग ने। इधर वेख, अल्लाह अपने प्यारे नूं आजमांदा है। मेरा बस चले तो हदीस मैं तुहाडे मत्थे ते लिखदा, नबी पाक ने फरमाया मा युसीबुल मुस्लिमा मिन हम मिन वला गम मिन वला हुज़्न वला अज़न हत्ता
शौ का ये शाकोहा इल्ला कफर अल्लाह बिहा खताया। फरमाया अंदर ईमान इस्लाम होए ना ते किसे मोमन नु कंडा भी चुबे अल्लाह गुनाह माफ कर देंदे ने, नेकी अता कर देंदे ने, अल्लाह जन्नत अंदर दर्जा बुलंद फरमा देंदे ने। इस वास्ते अल्लाह ना करे वालदा फौत हो गई है, वालद फौत हो गए ने, माली नुकसान हो गया है, जानी नुकसान हो गया है। भाई जान पुर उम्मीद रहना है, अल्लाह पाक ते यकीन रखना है, इंशाअल्लाह अल्लाह बेहतर करेगा, खैर करेगा। अल्लाह दी यारी ते दोस्ती दे रंग ने कोई तकलीफ ते अदमैश आ जाए। अब मैं वेख्या कई घरां दा बेड़ा गर्क की मायूसी ने कर दिता है, थोड़ी जी तकलीफ आ गई, परेशानी आ गई, बेनमाज हो गया, बेदीन हो गया, जिक्र अज़कार छड़ के बह गया। और या हय्यो या कय्यूम बिरहमत कास्तगीस, ए तकलीफ दे दिन अंदर पढ़, अल्लाह तकलीफ दूर फरमा के तेनों खुशियां दे सारे खजाने अता फरमा देंगे। लो जी पहली बात, लड़ाई झगड़ा जड़ा इंसान छोड़ दे और दुखा अंदर तकलीफा अंदर अल्लाह पाक तो पुर उम्मीद रवे, अल्लाह पाक उन्हू हशाश बशाश रख दे, अल्लाह ईमान दी मिठास अदा कर दे, नमाज दी मिठास अदा कर दे। और आइए जड़ी मैं तीसरी बात करनी चाहना, जे चाहते हो ना अल्लाह पाक रूहानी तौर पर जिसमानी तौर पर जवान रखे, सेहतमंद रखे, हशाश बशाश रखे, खुशबाश रखे, सुबह दे टाइम सुबह दे अज़कार पढ़िया कर, शाम दे टाइम शाम दे अज़कार पढ़िया कर, ते रात नूं सौण लगा रात दे अज़कार पढ़िया कर। जिहड़ा ए तीन टाइम दे अज़कार ते पाबंदी करदा है ना, फरमाया नजरे बद तों भी बचा लैने आ, जादू तों भी बचा लैने आ, रूहानी जिसमानी बीमारियां तों बचा के रहमतां दे सारे दरवाजे ही खोल देने आ। साढ़े सुबह के अज़कार किन्ने पढ़ने ने, तवज्जो रखना। कई ऐसे भी है ने जिहड़े फजर की नमाज ही नहीं पढ़ते, असर की नमाज ही नहीं पढ़ते। हालां तुहानू इस मसले का पता है ना, रसूल पाक अलैहि सलाम ने फरमाया सूरज निकलन तो पहले पहले जिन्हें फजर की नमाज ही ना पढ़ी, सूरज निकल आया अपने बिस्तर से लेटिया रहा। रसूल पाक फरमाते ने एक गंदा आदमी है, खबीस आदमी है। और बुखारी की एक हदीस अंदर मैं पढ़िया, आपने फरमाया बाल शैतान फियोजो नहीं, इन्ना गंदा आदमी है शैतान ने कन्ना अंदर पेशाब कर दिता है। और भाई जिहड़ा रोजाना शैतान को पेशाब करवाए, जिन्होंने नबी अलैहिस्सलाम आखने खबीस आदमी है, अमानदार ना दसो उन्हें खुश की रहना है, उन्हें हशाश की रहना है। आज जेड़े ज्यादा लोग बद जुबानी करते हैं ना, जिन्हें ज्यादा आकड़े बद जुबानी है और जिन्हें दिल च मैल है, यकीन रखो जो इंसान फजर की नमाज का चोर हो जाए ना, फजर के टाइम उठ के रब सामने ना रोवे, सुबह दे अज़कार ना होवे, शैतान अपने पूरे अमले दे नाल उस बंदे ते हमलावर हो जाता है। सुबह दे अज़कार लाजम पकड़ो, असर तो बाद दे अज़कार लाजम पकड़ो, रात में सौन लगे बावजू अपने बिस्तर से लेटो, आयतुल कुर्सी पढ़ो, सूरतुल बकरा दी आखिरी दो आयात पढ़ो, आखिरी मुअव्वज़ा तैन आखिरी मुअव्वज़ात पढ़ो। जेड़ा इंसान सुबह शाम और रात दे अज़कार ते पाबंदी करदा है, अल्लाह फरमांदे ने असी सुकून भी अता करने आ, असी ईमान ते इस्लाम ते दीन दी मिठास भी अता करने आ। फरमाया मन अमिला सालिहं मिन ज़करिन औ उन्था वहुवा मुमिन फलनुहयियन्नहु हयातन तय्यिबा फलनजज़ियन्नहुम अजरहुम बिअहसनि मा कानू यअमलून। अल्लाह दे हुजूर दुआ करिए, अल्लाह पाक सानू अपनी रहमत दे नाल माफ करन वाला बना दे। यार जमात च वादा घाटा हो जाता है, इधर वेख दुकान से वादा घाटा हो जाता है, भरावान हो जाता है। अबू बकरो उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा दा किन्ना दफा कर दे हो, किन्ना दफा कर दे हो, करना भी चाहिए तो उन्होंने तरीके से भी अमल करो ना। एक दफ़ा हजरत अबू बकर हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा दरमियान थोड़ा जहा झगड़ा होया, फअग़ज़बा अबू बकर उमरा, हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला की गल सुन के हजरत उमर नाराज़ हो गए, चले गए। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पीछे पीछे जा रहे हैं, फाग लाका बाबाहू, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला ने अपना दरवाज़ा बंद कर लिया, तो सैयदना अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला रसूलुल्लाह दे कोल चले गए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला नू भी आ गए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला नू डांटना चाहिया, तो हज़रत अबू बकर ने फरमाया अल्लाह दे नबी उमर नू कुछ ना आखिया जे, कसूर उमर दा नहीं कसूर मेरा है। यार इधर वेख, हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अपनी कमी पर मानते ने कि कमी मेरे कोलो होई है, कुताही अल्लाह के रसूल मेरे को होई है, तो किसी वेले तेरे को भी कोई कमी हो सकती है, कुताही हो सकती है। अपनी कुताही का इतराफ करके अपने दिल को पाक करिया कर, अपने दिल को साफ करिया कर। जे जाग दियो ना पै तो पूरे जलसे जो जे तुहानू कुछ भी ना समझ आया, एक जुमला जरूर समझ आ जाए। मैं किताब च पता की पढ़िया,
दुनिया ते जिस बंदे दा दिल जिन्ना मैला होएगा ना, मरण तो बाद उस बदबख्त की कबर भी उन्नी काली होएगी। पांच पांच साल पुरानियां गल्लां दिल च चुकी फिरना है, कादा भाबी है ते कादा अहले हदीस है ते कादा तू सुनी है। मैले दिल दे बंदे दा नबी दी हदीस ना की तलक हुंदा है, नबी दी सुनत ना की तलक हुंदा है। जे हदीस ने सुनत ने तेरा दिल नहीं धोता, तेरे दिल नू नरम नहीं कीता, ये सारे मामले तेरे वास्ते महले नदर ने। मेरे प्यारे भाईओ, सब तो पहली बात, जे हशाश बशाश रहना चाहते हो, खुशबाश रहना चाहते हो, अपनी जिंदगी चो सड़ियल मिजाज खत्म कर दियो, झगड़ा खत्म कर दियो, मूड खत्म कर दियो। अगर कोई बंदा तुहाडे नाल लड़े भी ना, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम दी हदीस दे मुताबिक ज़हन अंदर रखो कि मैं इंशाअल्लाह जुबान नहीं खोलनी, रसूल पाक दे कोलो अल्लाह पाक दी जन्नत लैनी है। जिहड़ा इंसान झगड़े तो तौबा करे, दिल दे बुगज तो तौबा करे, अल्लाह पाक उत्ते अपनी रहमतां बरकतां फरमांदा है। और तुहानू पता है कि हदीस अंदर आपने की फरमाया, फरमाया आपस अंदर सुलो सफाई रखिया करो, लड़ाई झगड़े तो बचिया करो। ये अल्लाह दे हाँ रोजे नालों भी ज्यादा अजर वाला अमल है। रसूल पाक ने फरमाया अल्लाह दे हाँ नमाज नालों भी ज्यादा अजर वाला अमल है। और यार जिस बंदे दिल च जाला है, सियाने लोग बैठे हो, भैन दे बारे घुटिया वटिया, इधर वेखो बीवी दे बारे घुटिया वटिया, वालदिया ना घुटिया वटिया, पिंड वाले ना सतकवंजा, इमानदार ना दसो उन्हों को रुकू करन दी तौफीक होएगी। इन्ने साथी आए हो, एक सवाल पिंडे छड़ चला, सत अठ घंटे तो बैठे हो, अगर मैं तुहाडे नाल गल्लां ना ना करा तो मैं अपने आप नूं मुजरम समझना। 60 साल तेरी उम्र हो गई है, तेरे को कोई एक रुकू हैगा 60 मिनट का? रफुल दैन ते मनाजरे करना है, आमीन ते मनाजरे करना है, करिया कर, करने चाहिए ने। ते दो दो घंटे का रुकू, डेढ़ डेढ़ घंटे का रुकू, क्या ये नबी पाक की सुन्नत नहीं? भाई जान जेड़ा बंदा लड़ाका होवे, मुंतकिमुल मिजाज होवे, जिदे मठे ते वट होवे, अल्लाह पाक उस बंदे को इबादत दी लज्जत ही खो लैंदा है। मैं दुआ करना फिर आमीन को वो कबूलियत दी घड़ी है, अल्लाह सानू सुलह जोई आला बना दे, अल्लाह सानू मुआफ करने वाला बना दे। और दूसरी बात मिलके बोलो इंशाअल्लाह, कोई भी वक्त आ जाए अल्लाह की रहमत तो मायूस होना, फिर बोलो अल्लाह की रहमत तो मायूस होना। जेड़ा बंदा अल्लाह तो पूरा उम्मीद रहिंदा है, अल्लाह उन्हें बेहतर तो बेहतर अता करता है। जे तुहाडा ध्यान मेरे वाले ना, छोटा जिहा एक वाकया मेरे को सुनियो। एक सियाफिया नबी अलैहिस्सलाम को आई तो कह लगी अल्लाह के नबी, मेरा खामद बड़ा अच्छा इंसान सी, बड़ा प्यारा इंसान सी, फौत हो गया, मेरी जिंदगी नेर हो गई है। आपने फरमाया इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अल्लाहुम्मा जुरनी फी मुसीबती व अखलिफली खैरम मिनहा, ए वजीफा पढ़िया कर, अल्लाह तेनू बेहतर अता करेगा। नबी अलैहिस्सलाम ने कोई छल्ला नहीं दिता, कड़ा नहीं दिता, धागा नहीं दिता, सहाबिया नू किसी की कबर ते नहीं कलिया, फरमाया पढ़िया कर इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अल्लाहुम्मा जुरनी फी मुसीबती व अखलिफली खैरम मिनहा, अल्लाह बेहतर देगा। सहाबिया आंदियां ने मैं नबी पाक की गल ते इतबार सी, यकीन सी, पढ़ती तो रही पर अंदर अंदर गल ये सी कि इन्हां नालों बेहतर इंसान कहड़ा हो सकता है। आंदियां ने मैं यकीन ना पढ़ती रही, वह भी सूरज चढ़िया, वह भी दिन आया, अल्लाह पाक ने मैनू नबी पाक की बीवी बना के ते उम्मुल मोमिनीन दा लकब अता कर दिता है। अल्लाह ना करे वालिदा फौत हो जाए, वालिद फौत हो जाए, माली नुकसान हो जाए, इधर देखो जिस्मानी नुकसान हो जाए, जे चाहते हो ना जिहड़ा नुकसान होया है अल्लाह इहदे नालों बेहतर अता करे। तो यह यूट्यूब ते किते कोई तकरीर मेरी मिल जाए ना, किताबां अंदर भी दुआ मिल जाती है, ए वजीफा जरूर पढ़िया करो, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अल्लाहुम्मा जुरनी फी मुसीबती व अखलिफली खैरा मिनहा। जिहड़ा बंदा मायूस ना होवे, ना उम्मीद ना होवे, अल्लाह फरमाते ने यकीन करना तेरा काम है, पहले नालों बेहतर अता करना मेरा रब्बुल आलमीन दा काम है। इत्थे बड़े बड़े बदबख्त अल्लाह ते नाराज़ होई फिरदे ने, आप साहब मेरा घर ना मोटरवे दे करीब है, एक दिन मैं प्रोग्राम ते चला, वो आयल चेंज करवाना सी, मैं मुंडे नूं आख्या पंप ते खड़ा हो गया, आयल चेंज कर, गल्लां करदिया करदिया मैं कहा सुना नमाज पढ़ना है, राजी बाजी है? आंदा नहीं, अजकल मैं अल्लाह ते नाराज़ हाँ। मैं कहा क्यों? आंदा मैं अल्लाह नूं आख्या सी फलानी जगह ते मेरी शादी हो जाए, उत्थे मेरी शादी नहीं हुई तो मैं रब नाल रुसिया वा। हसन वाली गल नहीं, किड्डा बदबख्त इंसान है, मुसलमान है ते आंदा मैं अल्लाह ते रुसिया, आंदा मैं अल्लाह ते रुसिया। ओ तू नमाज नहीं पढ़ता? बड़ियां नमाजा पढ़ के वेखिया ने, मैं बड़े लोगों ने वेखिया, मैं तू दुआ नहीं करता? आफ जी बड़िया दुआवा करके वेखिया ने, कोई नहीं कबूल होंगी, और तेरे को पुत्र चज की दुआ है ही कोई नहीं। इन्ना मजमा आया जे
अल्लाह का वास्ता। अब मेरा एक जुमला ध्यान ना सुनियो, तेरी 50 साल उम्र हो गई है, को 50 मिनट की दुआ आई कि दुआ करने तो पहले कि तू 10 वारी आयतुल कुर्सी पढ़ी होए, को 100 वारी दुरूद इब्राहिमी पढ़िया होए, को 100 वारी ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका ला लहुल मुल्क व लहुल हमद व हुवा अला कुल्ले शैइन कदीर पढ़ के। और यार जड़ी दुआ होवे ना स्पेशल दुआ, वह तो सीधियां पदरियां होने तक ही बंदे 35-40 मिनट लग जाते हैं। तेरी तो ते दुआ अल्लाह ने मजाक इधर दुआ पिया करता है, हाथ चुके ने, कदी खारिज करता है, कदी खब्बे बेंदा है, कदी सज्जे बेंदा है। ओ ये तू दबे पाओ अल्लाह ना मजाक करना है, यकीन ना अल्लाह नू पुकारिया कर, इतमाद ना अल्लाह नू पुकारिया कर, कोई भी नुकसान हो जाए यारी दिलों दिलों रब नाल जोड़ बंदे आ, जिक्र परवर दिगार दा ना छोड़ बंदे आ, तू कदी उहदे दर उत्ते आया ही नहीं, यकीन ते प्यार ना बुलाया ही नहीं, उन्हें बखाई दिते पंगी ते चोर बंदे आ, यारी दिलों दिलों रब नाल जोड़ बंदे आ। लो जी माशाल्लाह जानी साहब आ गए ने, मुफसल खिताब होएगा, मेरे अल वेखो इनशाला अज तो बाद असी लड़ना, अद्धे बोल दिया मैं फिर तकरी शुरू कर दिया, इनशाला लड़ना रब तो ना उम्मीद होना, तो सुबह शाम ते रात दे ज़िकार छड़ने, अल्लाह दे हुजूर दुआए, अल्लाह पाक अमल दी तौफीक अता फरमाए। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जत अम्मा यसिफून, व सलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।